तो क्या आप इस हद तक आ गए कि एक मकबूल शायर जो टीवी पर और दुनिया भर के तमाम मुशायरे पढ़ता हो उसको आप दिल्ली के जश्न जमहूरिया मुशायरे में बुलाएंगे तक नहीं, जबकि दिल्ली के से बाहर के शायर को बुलाया गया। राजीव रियाज साहब को दिल्ली उर्दू अकेडमी के जो जश्न जमहूरिया मुशायरे में मदऊ नहीं किया गया। उनको मजबूर होकर SC/ST कमीशन जाना पड़ा। देखिए, निहायत अफसोस की बात है, एक हिंदुस्तान का मशहूर मारूफ शायर राजीव रियाज प्रतापगढ़ी, जो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, उसे दिल्ली उर्दू अकेडमी सिर्फ इस बात की सज़ा दे रही है कि वो दलित वर्ग से आते हैं। नए पुराने चिराग में भी उन्होंने यही बर्ताव किया। जब हमने ये मामला उठाया तो दिल्ली उर्दू अकेडमी ने माफ़ी मांगकर उनको नए पुराने चिराग में पढ़वाया, लेकिन फिर दोबारा से वही हरकत, चूँकि अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया दोनों मनवादी मानसिकता से ग्रस्त हैं और किसी दलित को वो किसी जगह नहीं देखना चाहते, और जिस तरह से उन्होंने बाबा साहब की प्रतिज्ञा दोहराने पर एक अपने दलित मंत्री को मंत्री पद से सैक कर दिया था, उसी तरह से आज हमारे साथी राजीव रियाज साहब को दिल्ली उर्दू अकेडमी के जो जश्न जमहूरिया मुशायरे में मदऊ नहीं किया गया। उनको मजबूर होकर SC/ST कमीशन जाना पड़ा। SC/ST कमीशन ने दिल्ली सरकार को नोटिस सर्व किया है। नोटिस दिए हुए भी 10 दिन हो गए। केजरीवाल सरकार ने जानबूझ के अभी तक जवाब नहीं दिया है। मैं ये पूछना चाहता हूं अरविंद केजरीवाल से कि उर्दू जबान का आप पहले ही गला घोट चुके हो। आप पहले ही दिल्ली उर्दू अकेडमी में एक उर्दू ना जानने वाले शख्स को सरबराह बना चुके हो। उसका बजट खत्म करके आपने उर्दू से पूरी दुश्मनी निभाई है, और जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी उर्दू से नफरत करती है, आपने भी उसी रास्ते पर चलते हुए उर्दू का जनाजा निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। तो क्या आप इस हद तक आ गए कि एक मकबूल शायर जो टीवी पर और दुनिया भर के तमाम मुशायरे पढ़ता हो उसको आप दिल्ली के जश्न जमहूरिया मुशायरे में बुलाएंगे तक नहीं, जबकि दिल्ली के से बाहर के शायर को बुलाया गया है। बीजेपी और आम आदमी पार्टी की मिलीभगत देखिए। दिल्ली में उर्दू दूसरी सरकारी जबान होने के बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी अपने किसी दफ्तर में तख्ती नहीं लगाती उर्दू में, और कहीं लगी भी हो तो उसको खाड़ फेंकना चाहती है। उसी तरीके से दिल्ली सरकार भी किसी दफ्तर के आगे उर्दू में तख्ती नहीं लगाती। और अब इंतहा ये हो गई कि जो तारीखी जश्न जमहूरिया मुशायरा है, जो हमेशा लाल किले में होता आया है, लाल किले के नाम से होता है मुशायरा, वो लाल किले में ना करा करके ऐवान गालिब में कराया जा रहा है, ताकि उस मुशायरे का वक़ार कम हो जाए, उसकी अहमियत कम हो जाए, उर्दू को ख़त्म किया जा सके, उर्दू के वक़ार को मिटाया जा सके। ये अरविंद केजरीवाल साहब की घटिया और संकीर्ण मानसिकता है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ये मुतालबा करती है कि आप जश्न जमहूरिया में हमारे साथी जनाब राजीव रियाज प्रतापगढ़ी साहब को पढ़वाइए, वरना ये लड़ाई और आपकी मानसिकता के विरुद्ध लड़ाई और दिल्ली उर्दू अकेडमी को ख़त्म करने की जो आपकी सोच है उसके खिलाफ लड़ाई जारी रहेगी, और AIMIM आपको हर जगह एहतजाज करेगी।